दोस्तों, इस लड़की अपने बेटे को ले जा रहा था, तभी इसका पर नीचे टकरा जाता है और बच्चे नीचे जा रहा था। तभी इस बच्चे को माँ बचाने के लिए पीछे भाग रहा था और चिल्ला रहा था, मेरे बच्चे को बचाओ। तभी रास्ते में एक लड़का और एक लड़की मिलता है। वह दोनों बच्चे को मदद करने आते हैं। तभी ये लड़का बच्चे को बचाने जाता है तो लड़का पानी में गिर जाता है। बच्चा नहीं बचा पाता है। तभी दो लड़का आ रहा था। इस बच्चे को बच्चा पता या नहीं उसे देखने के लिए। तब वीडियो को आगे देखने से पहले जो मम्मी से प्यार करता है, इस वीडियो को लाइक करके कमेंट में आई लव मोम जरूर लिखें और सब्सक्राइब जरूर करें और फॉलो। अभी यह दोनों बच्चा अपने साइकिल को पानी में फेंककर बच्चों को बचा लेता है और उसके मम्मी को देता है।